নমস্কার সুদর্শক বিশ্ব রচনায় আপনাদের সুস্বাগত দর্শক আজ প্রকৃতি দেবী ছট পূজার প্রথম দিন আর যারা এই ব্রত করছেন প্রত্যেকেই দেশ বিদেশে সবাই আজ সকালে পবিত্র মনে স্নান সেরে শুদ্ধ আচার মতে খাওয়া দাওয়া সেরে নিয়েছেন আগামীকাল সন্ধ্যা সাড়ে সাতটার মধ্যে খারনা অনুষ্ঠানে পূজা অর্চনা পরে প্রসাদ গ্রহণ পরশু সাতাশে অক্টোবর অস্তগামী সূর্যদেবের পুজো অর্চনা আর শেষ দিন আটাশে অক্টোবর উদীয়মন সূর্য প্রণামের সাথে শেষ হবে দু হাজার পঁচিশের ছোট পুজো দর্শক দু হাজার পঁচিশের ছোট পুজো কিন্তু ভীষণ গুরুত্ব অর্জন করেছে কারণ এমন এক সজ্জন পণ্ডিত মানুষ সন্দীপ দুবেজি যিনি ছট মাইয়া ট্রাস্টের মাধ্যমে প্রকৃতি দেবী ছোট পুজোকে ইনটেঞ্জিবল হেরিটেজে যুক্ত করার জন্যে প্রধানমন্ত্রীর দরবারে নিবেদন করেছিলেন ওনার পত্র যেটি প্রধানমন্ত্রী নিজের মন কি বাত অনুষ্ঠানে দেশবাসীদের জানিয়েছিলেন ছট মাইয়া ফাউন্ডেশনের আবেদনপত্র অনুযায়ী ছোট পুজোকে ইনটেঞ্জিবল হেরিটেজে সংযুক্ত করাটা বা হওয়াটা কেবল সময়ের অপেক্ষা আমাদের গ্রুপ অফ চ্যানেলের তরফ থেকে सत निर्लभ शुभकता, शिक्षित रुचिवान संदीप दुबेजी एवं उनमे रही सलम बौद्धनाथ रिपोर्ट विश्व रचना जीवन है मेरा आपका पहाड़ का पृथ्वी का जो जीवन देखते हैं ब्रह्मांड्य छठी माई की वजह से है क्योंकि सूर्य जो है अंधकार को मिटाते हैं और हम बार बार ये विषय को रखते हैं कि जब रामचंद्र जी से रावणबद्ध नहीं हो रहा था तो अगस्त मुनि जी ने आके राम जी को बोला कि हे राम युद्ध में जाने से पहले आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करो ताकि तुम्हें वो दृष्टि मिले और तुम अधर्म का नाश कर पाओ हम लोग इतने सात्विक लोग हैं और सत्य को धारण करके ये व्रत करते हैं इसमें झूठ नहीं बोल सकते कोई गलत काम नहीं कर सकते इवन आप अपने मन क्रम वचन को शुद्ध रख के विश्व का ये पहला व्रत है कि व्रत पहले प्रेम शुद्धता को धारण करता है मन क्रम वचन से और फिर इस व्रत को करता है भगवान सूर्य को अर्घ देता है छठी माई को अर्घ देता है और अर्घ दे यही कामना करता है कि जो कुछ भी इस जीवन में है वो ऐसे ही बना रहे सब लोग सुखपूर्वक रहें तो मैंने भी प्रधानमंत्री जी ने छठ को इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज में शामिल करने की पहल की बात की है इसके लिए इस बार हम लोग अब मैं अपना छठ जो है प्रधानमंत्री जी को समर्पित किया हूँ वो लंबा उनकी उम्र हो आपका आँख में आंसू आ गया संदीप जी आपने एक इतिहास रच दिया पूरा विश्व पटल में आदरणीय प्रधानमंत्री जी का निस्वार्थ रूप से छठे मैया फाउंडेशन का एक समस्तवा का होने के बावजूद आपका अंदर में जो विनम्रता है वही आपको आने वाले दिन में एक देश हित में आपका मन में जो संकल्प है वो आगे लेके जाएंगे और बताइए कुछ बताइए आप रोइे मैं नहीं वो भाव आ जाता है मैं जब उनका नाम लेता हूँ hmm. क्योंकि आज सनातन जो बढ़ रहा है या जो हम लोग इतना सोच पा रहे हैं उसके पीछे प्रधानमंत्री जी की सोच है तो ये बात सही है कि हम जितने लोग हैं लगा कि जब कोई व्यक्ति आपके लिए देश के लिए इतना सोचता है कर रहा है उसके लिए थोड़ा सा तो हमारा भी समर्पण बन ये समर्पण का भाव है बाकी मैं व्रत में